हेलो माय डियर फ्रेंड्स, वेलकम टू वनस्पति दर्शन और फ़ायदे। वनस्पति दर्शन में आज मैं आपके लिए खांसी का समाधान लेकर आई हूँ कि अगर आपको खांसी हो रही है तो आप घर पर ये उपचार करके अपनी खांसी को दूर कर सकते हैं। खांसी श्वास प्रणाली के अनेक विकारों का एक लक्षण है। केवल श्वास प्रणाली ही नहीं बल्कि यकृत की खराबी के कारण भी खांसी का प्रकोप हो जाता है। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो को देखते रहिए और जानिए कि आप किस प्रकार से अपनी खांसी को मिटा सकते हैं। दिस इज टर्मरिक यानी कि हल्दी। ये हनी है, शहद। 1 चम्मच हल्दी लेकर उसमें आप 1 चम्मच शहद ऐड कर लें और इसको अच्छे से मिक्स कर लीजिए। इस पेस्ट को चाट कर खाएं। ये आपकी खांसी को बहुत ही आसानी से दूर करता है। पुरानी खांसी होती है या बलगम की खांसी होती है या काली खांसी, हर प्रकार की खांसी में ये बहुत ही फायदेमंद साबित होती है। जब भी बाहर निकलें तो मुंह पर कपड़ा बांध कर निकलें ताकि धूल के और धुएं के कण आपके शरीर तक ना पहुंच पाए। धूम्रपान करना खांसी का मुख्यतः कारण हो सकता है, तो आप अगर धूम्रपान करते हैं तो उसको धीरे धीरे कम करना शुरू कर दीजिए और एक समय पर आकर उसको छोड़ दीजिए ताकि आप खांसी के प्रकोप से बच सकें। ज़्यादा तली हुई चीज़ों का नियमित रूप से सेवन करने से भी खांसी बढ़ जाती है, तो सीमित मात्रा में कभी कभी ही आप बाहर की चीज़ें या तली भुनी चीज़ें, इस तरह की चीज़ें खाइए ताकि आप खांसी से बच सकें। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो रेड निशान पर क्लिक करके इसको सब्सक्राइब कर लीजिए। इस वीडियो को लाइक कीजिए तथा अपने फ्रेंड्स और रिलेटिव्स सभी के साथ शेयर कीजिए। आप अपने महत्वपूर्ण कमेंट हमें कीजिए। थैंक यू फ्रेंड्स।